अस्सलाम वालेकुम जी सब शकीन भाइयों की हाल चाल है जी। ग्रे वाटर आ गया ना तुसी पढ़ लो तो गाय घोड़ा भैंस बकरी वास्ते जी। जिस जानवर का हाजमा खराब है ये उस जानवर वास्ते आ। एक सिरिंज तुसी भर के शाम को 2-4 दिन लगातार दोगे इंशाल्लाह जानवर खुराक भी अच्छी उठाएगा तो जानवर ग्रोथ भी करेगा। ठीक है वेख लो जानवरों असी पियाने पे हाँ। ठीक है तो जानवर की तुसी सेहत वेख लो ग्रोथ वेख लो। तो एक वीडियो वेखने वास्ते लाइक शेयर कमेंट जरूर करो।